मौसम बदलते ही प्रायः सर्दी जुकाम होती ही है। इन सब से बचने के लिए हम आपके लिए लाए हैं पूर्णतः आयुर्वेदिक कफ सिरप। सभी प्रकार के श्वास नली के विकार, सर्दी, खांसी, दमा और सूखी खांसी में अत्यंत लाभकारी। सूखी खांसी, उत्पादक खांसी, दमा, प्रतिरोधी, फेफड़ों की बीमारी में उपयोगी, ब्रोंकाइटिस, वातस्फीति, एलर्जी, खांसी, बीच वाला फेफड़ों की बीमारी में लाभकारी। इसे आप 1 से 2 चम्मच दिन में 2 बार या खुराक, उम्र, वजन और व्यक्तियों की बीमारी पर निर्भर करती है। इस कफ सिरप को आप नज़दीकी संत श्री आसाराम जी बापू आश्रमों या समितियों के सेवा केंद्रों में उपलब्ध